अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम करते हैं स्पोर्ट टीवी चैनल में। तो बात करेंगे टेस्ट मैच के वाले से। तो टेस्ट मैच के वाले से बात की जाए तो पीसीबी सर जोड़ के बैठ गई है कि आया कि कौन सी तब्दीलियां की जाएंगी टेस्ट में। मद्देनज़र है पहला कि कैप्टन को चेंज किया जाएगा और ऑप्शन है अगले बाबर आजम, साउथ शकील और रजवान। तीन ऑप्शन है इनके पास, तीनों में से किसको बनाते हैं अब आने वाले दिनों में पता चलेगा। और उसके अलावा मज़ीद कौन से खिलाड़ी हैं जो कि इस वक्त निशाने पे हैं पीसीबी के, जो कि टेस्ट से जिनके आखिरी टेस्ट मैच चल रहे हैं और उसके बाद टेस्ट मैच उनको नहीं खिलाए जाएंगे। तो नाज़रीन इकराम, ये तो आने वाले दिनों में ही पता चलेगा क्या नुमायाँ तब्दीली होने वाली हैं। तो आप अगर न्यू हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए, हो सके तो बेल आइकन का बटन दबा दीजिए ताकि आने वाली हर अपडेट आप तक पहुंचती रहे। हम लेकर आते हैं, बड़ी मेहनत से आपके लिए वीडियो बनाते हैं, एडिटिंग करते हैं और दिल और जान से वीडियो बनाते हैं आपके लिए। आपका भी काम बनता है ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। अल्लाह हाफ़िज़, दुआ में याद रखिए।